ऑस्कल्टेशन ऑफ द हर्ट साउंड। ठीक है, कौन कौन सी हर्ट साउंड होते हैं, कौन कौन से एरिया होते हैं जो हम ऑस्कल्टेट करते हैं। सबसे पहला होता है अरोटिक एरिया। कौन सा? अरोटिक। दूसरी होता है पल्मोनरी। कौन सा? पल्मोनरी। थर्ड होता है अब्स पॉइंट। कौन सा? अब्स पॉइंट। फोर्थ होता है ट्राइकस्पिड। कौन सा? ट्राइकस्पिड। एंड फिफ्थ होता है मिट्रल। मिट्रल वॉल। मिट्रल जिसे हम एपाइकल एरिया भी बोलते हैं। अब ये एरिया होते हैं और इनकी लोकेशन क्या होती है, एग्जैक्ट लोकेशन क्या होती है, कहाँ पे हम इनको ऑस्कल्टेट करते हैं, वो देखते हैं एक एक करके। जैसे फर्स्ट है अरोटिक साउंड। अरोटिक एरिया कहाँ ऑस्कल्टेट करेंगे? राइट साइड ऑफ द स्टर्नम। स्टर्नम के राइट साइड में कहाँ पे? सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में। कहाँ? सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में हम अरोटिक साउंड को ऑस्कल्टेट करते हैं। फिर देखते हैं पल्मोनरी साउंड। पल्मोनरी एरिया कहाँ ऑस्कल्टेट करेंगे? लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम। स्टर्नम के लेफ्ट साइड में कहाँ पे? सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में हम क्या देखते हैं? पल्मोनरी साउंड देखते हैं। राइट साइड में सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में अरोटिक एरिया ऑस्कल्टेट करते हैं और लेफ्ट साइड में हम पल्मोनरी एरिया सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में ऑस्कल्टेट करते हैं। फिर देखते हैं अब्स पॉइंट। अब्स पॉइंट कहाँ होता है? ये लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम। लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस पर हम कौन सा अब्स एरिया ऑस्कल्टेट करते हैं। फिर देखते हैं ट्राइकस्पिड एरिया। ट्राइकस्पिड एरिया की लोकेशन क्या होती है? लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम के लेफ्ट साइड में फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में हम क्या देखते हैं? ट्राइकस्पिड एरिया देखते हैं। फिर हम मिट्रल या एपाइकल एरिया कहाँ ऑस्कल्टेट करते हैं? ये हम देखते हैं लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम। लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम के लेफ्ट साइड में फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस एट मिड क्लेविकुलर लाइन पर हम क्या असेस करते हैं, ऑस्कल्टेट करते हैं? क्या? मिट्रल या एपाइकल एरिया। अरोटिक एरिया होता है, इसको हम असेस करते हैं राइट साइड ऑफ द स्टर्नम सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में। पल्मोनरी एरिया को असेस करते हैं लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में। और अब्स पॉइंट को हम लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस में। और ट्राइकस्पिड एरिया को लेफ्ट साइड ऑफ स्टर्नम फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में। और मिट्रल एरिया या एपाइकल एरिया जिसे हम मैक्सिमम इंपल्स जनरेटर एरिया भी बोलते हैं, जो ऑस्कल्टेट करते हैं लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस एट मिड क्लेविकुलर लाइन पर।